नमस्कार, आप देख रहे हैं उगता बिहार, बिहारियों की आवाज़। और मैं हूं आपके साथ आपका दोस्त अनुज कुमार। और आज हम आपको बताने वाले हैं इस चैनल को बनाने का हमारा मेन मोटिव और विज़न क्या है। दोस्तों, आप सभी को पता है और नहीं भी पता है तो हम आपको बताते हैं कि 2020 में बिहार में होने वाला है इलेक्शन। और इस बार का इलेक्शन कुछ अलग होने वाला है क्योंकि कोरोना वायरस ने हम सभी को जीना हराम करके रखा है। तो निश्चित तौर पे इसका प्रभाव बिहार इलेक्शन 2020 पे पड़ने वाला है। और ऐसे में हमारे पास एक मौका भी है और हम सब मिलकर के एक अच्छा और समृद्ध सरकार की चयन कर सके ताकि हमारा बिहार भी कुछ अच्छा और अलग कर सके। दोस्तों, बिहार में जब भी इलेक्शन हुआ है तो इलेक्शन का मुद्दा सिर्फ जात पात और धर्म पे हम सबको बांट करके हमारे यहाँ के नेताओं ने सिर्फ अपना दाल गलाया है। और गलती से अगर बात भी करते हैं तो बिहार की डेवलपमेंट की अगर गलती से बात भी करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ वो चुनाव की रैलियों तक सीमित रह जाती है। तो हमारा इस चैनल का बनाने का मेन मकसद है कि जो बिहार की चुनाव में एक्चुअल चुनावी मुद्दा होना चाहिए वो मुद्दा आप तक पहुंचाना। हम आपको बिहार चुनाव 2020 से संबंधित हर वो मुद्दा आप तक पहुंचाएंगे जिससे आपको एक समृद्ध सरकार चुनने में मदद मिल सके। हम हर वो मुद्दा पे बात करेंगे जिससे चुनाव में चुनावी मुद्दा होना चाहिए, जैसे कि स्टूडेंट्स का मुद्दा, गरीबी का मुद्दा, बेरोजगारी का मुद्दा, इंडस्ट्रीज का मुद्दा, एजुकेशन का मुद्दा। इन सभी मुद्दा पे हम विस्तृत से इन सभी मुद्दा पे बारीकी से, फैक्ट से और डाटा के साथ आपके सामने रिप्रेजेंट करेंगे जिससे कि आपको एक्चुअल मुद्दा से कोई भी नेता हटा न सके और आपको एक अच्छा और समृद्ध सरकार चुनने में काफ़ी मदद मिले। हमारा विज़न है कि इसी प्रकार से हर राज्य के इलेक्शन से जुड़ी मुद्दा आप तक पहुंचाया जा सके। उम्मीद करते हैं आपको ये हमारा मोटो और विज़न काफ़ी क्लियर हो गया होगा। तो अगर हो गया तो रउआ इंतज़ार काहे करत है, जल्दी से दबाई सब्सक्राइब बटन के और बन जाई हमारे इस परिवार के मेंबर और जुड़ जाइए इस परिवार के साथ। और साथ में बेल आइकनवा भी दबा दी ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन रहुआ मिलत रही। धन्यवाद इस वीडियो को देखे खातिर।